हाय एवरीवन, गुड मॉर्निंग। दिस इज़ राहुल मित्तल फ्रॉम लखनऊ। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। दोस्तों, आप सब कैसे हैं? दोस्तों, अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो रेड बटन दबा के चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन दबा के नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिए ताकि जो भी वीडियो मैं अपडेट करूँ उसका नोटिफिकेशन आपको हर दिन मिल सके और हर दिन कुछ न कुछ आप नया सीख सकें। मेरे चैनल पर आपको ड्राइविंग से रिलेटेड, मैकेनिकल से रिलेटेड, सेकेंड हैंड कार से रिलेटेड इस तरह वीडियोज़ मिलती रहती है। तो आज दोस्तों मौसम देखिए कितना गजब का हो रहा है। आप देख सकते हैं कितना गजब का मौसम हो रहा है। और ऐसे मौसम में आपको कार चलाने के लिए किन किन बातों का ज़्यादा ध्यान देना चाहिए। रेड लाइट हो रखी है अभी यहाँ पे, और मतलब ग्रीन है हम लोग की, और चारों तरफ से ट्रैफिक है। क्योंकि जब हम बारिश में कार को चलाते हैं ना तो हमें अंदाज़ा नहीं मिल पाता। जैसे लेफ्ट वाला आरबीएम आप देखेंगे तो उसमें समझ में नहीं आ रहा है कि क्या आ रहा है क्या जा रहा है, क्योंकि जो विजिबिलिटी है वो दिखती नहीं है, प्रॉपर नहीं दिख पाती है। तो ऐसे में हमें बहुत अलर्ट रहना है और गाड़ी को बहुत ज़्यादा स्पीड में नहीं चलाना है। अगर आप बहुत ज़्यादा स्पीड में चलाते हैं तो गाड़ी स्किड मार सकती है, स्लिप कर सकती है। जब आप ब्रेक लगाएंगे तो गाड़ी आपकी लहरा सकती है। और ऐसे रोडों पे हमें चलना किस लाइन में है? तो दोस्तों, राइट वाली लाइन में तो हमें कतई नहीं चलना है, क्योंकि राइट वाली लाइन बहुत फास्ट की, जो भी आपको ओवरटेक करेगा वो राइट साइड से करेगा। तो हमेशा राइट वाली लाइन को आपको फ्री छोड़ देना है, ताकि जो राइट वाली लाइन है उससे जो भी बंदा जाए वो राइट से आसानी से निकल जाए, आपको बिना डिस्टर्ब करे। और इस आप सेकंड लाइन में या थर्ड लाइन में अपनी कार को रख सकते हैं। और अपने लेफ्ट और राइट वाले आरबीएम को बार बार रिकॉल करना है, ताकि आपको क्लियर होता रहे कि आपके लेफ्ट और राइट में चल क्या रहा है। अब जैसे कि सामने देखिए ट्रैफिक है थोड़ा सा, तो पहले से अलर्ट हो जाना है। क्योंकि ऐसे में दोस्त, अगर आप अचानक इमरजेंसी ब्रेक लेंगे ना तो गाड़ी स्किड कर जाएगी और प्रॉपर गाड़ी रुक नहीं पाएगी। तो ऐसे में थोड़ा सा ध्यान देना है और अपने वाइपर को ऑन रखना है, ताकि आपका जो फ्रंट ग्लास है वो क्लीन रहे, क्लियर रहे, जिससे आपको सारी चीज़ें दिख सकें। और अभी हम लोग पहुंच गए समतामूलक चौराहे पे, जो आपका गोमती नदी के पास फन के बगल में। और आगे रेड लाइट हो चुकी है। अभी रेड लाइट पे गाड़ी इन्होंने पूरा क्लच दबा के ब्रेक ले लिया और इसको कर दिया डायरेक्ट थर्ड गियर से सेकंड गियर। ये गाड़ी थर्ड गियर में चल रही थी और डायरेक्टली इनको सेकंड गियर से अभी इन्होंने फर्स्ट गियर कर लिया, क्योंकि यहाँ पे जो गाड़ी है वो है 0 की स्पीड में, एकदम गाड़ी खड़ी हुई स्टॉप है। तो ऐसी रेड लाइट पे हमें कार को कैसे चलाना चाहिए और किस तरीके से हमें गाड़ी को निकालना चाहिए। अभी इनको फर्स्ट गियर में गाड़ी को उठाना है और इन्होंने फर्स्ट गियर में गाड़ी को उठाया बहुत इजीली। क्योंकि खड़ी गाड़ी को अगर आप फर्स्ट गियर में उठाते हैं तो गाड़ी में झटका नहीं आएगा, जर्किंग नहीं आएगा। ये चीज़ हमेशा ध्यान रखिएगा। और अभी गोल चक्कर आ रहा है तो यहाँ से हमें जाना है राइट, बट धीरे से पहले बिफोर थोड़ा सा लेफ्ट का सिग्नल देके गाड़ी को धीरे धीरे लेफ्ट दबा लेना है। सामने हमारे फोर्ड फिएस्टा जा रही, इसी के पीछे लगा के रखना है। राइट साइड से ध्यान रखना, गाड़ियाँ भी आ रही, और क्योंकि टर्निंग पे थोड़ा ज़्यादा ध्यान देने की ज़रूरत है, क्योंकि अगर ज़रा सा भी लेफ़्ट और राइट हो गए ना तो एक्सीडेंट के चांसेस ज़्यादा रहते हैं। दोस्तों, ये है अपना समतामूलक चौराहे का नज़ारा, जो आप देख सकते हैं। लोग भीगने के लिए बेताब हो रहे हैं और अभी स्ट्रेट जाना है। अब चारों तरफ से गाड़ियां हैं ना, तो ऐसे में थोड़ा सा अलर्ट रहना है कि बारिश में कार को कैसे चलाएं। स्पीड का हमेशा ध्यान रखिए, ज़्यादा स्पीड नहीं रखनी है, उतनी स्पीड रखिए जितने में आसानी से आप कार को कंट्रोल कर सकें। अभी लेफ्ट साइड में मेरे देखिए स्पीड है, इनकी गाड़ी के अंदर पूरा फोक जम रहा है। आपने देखा जो मेरे बगल में वैगनार जा रही थी वो पूरा मॉइस्चराइजर जम रहा था, क्योंकि इन्हें आइडिया नहीं है कि बिना शीशे ओपन करे हुए भी अंदर का जो मॉइस्चराइजर है, जो धुआं धुंध टाइप का जम जाता है, उसको हम क्लीन कर सकते हैं। अभी गाड़ी चल रही है हमारी फोर्थ गियर में, और फोर्थ गियर की जो स्पीड होती है वो 40 to 60 होती है। अभी 60 की स्पीड क्रॉस कर चुकी गाड़ी और ये फिफ्थ गियर हो गया यहाँ पे। और आगे आ चुका है 1090 वाला चौराहा। अब यहाँ से हमें जाना है सीएम आवास की तरफ। यहाँ पे बी अलर्ट लिखा हुआ है, रेड लाइट जो है वो ब्लिंक कर रही, तो चारों तरफ हमको देख के निकालना है। ऐसी कंडीशन में हमें चारों तरफ देख के निकालना है, कहीं ऐसा नहीं कि, क्योंकि रेड लाइट जब खराब होती है या बी अलर्ट होता है तो वहाँ पे थोड़ा सा अलर्ट रहना है। ये है आपका 1090 वुमेन पावर सेल। ये आप लेफ़्ट साइड में देख सकते हैं कि लेफ़्ट का जो नज़ारा है, बारिश में आपको बहुत ध्यान से गाड़ी को चलाना है। अपने लेफ्ट और राइट वाले आरबीएम को बार बार रिकॉल करते रहना। आपको नज़र रखनी है कि आपके अगल बगल क्या निकल रहा है। कई बार ऐसा होता है ना कि अगल बगल से गाड़ियाँ आ जाती सटा के, और अंदाज़ा नहीं मिल पाता और गाड़ी हम लेफ्ट और राइट दबा देते हैं, जिससे एक्सीडेंट के चांसेस ज़्यादा हो जाते हैं।
कुछ लोग 50 की स्पीड पे ही 50 गियर डाल देते हैं, जो कि 60 के बाद गियर डालना चाहिए, लेकिन कुछ लोग 50 की स्पीड पे 50 गियर डाल देते हैं। तो ऐसा नहीं होना चाहिए, क्योंकि जो उसकी कैपेसिटी है वो कैपेसिटी के हिसाब से चलना चाहिए। 50 गियर का मतलब है 60 प्लस कि इंजन की जो कैपेसिटी है वो होनी चाहिए। अगर आपकी वेट उठाने की जो क्षमता है 50 kg और आपको 100 kg दे दिया जाए तो फिर वो गलत है ना। तो हमेशा इस चीज़ का ध्यान रखें, जो गियर की स्पीड है उसी पे गियर डालें, अदरवाइज ना डालें। दोस्तों अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो इसे लाइक करें, शेयर करें, कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं कि वीडियो कैसा लगा। अगले वीडियो में फिर मिलते हैं। जय हिंद, वंदे मातरम। ट्रैफिक में गाड़ी को जब हम कंट्रोल करते हैं तो हमारी जो नज़र है वो लेफ़्ट और राइट वाले ORVM में नहीं जा पाती है। उसके लिए हमें लेफ़्ट और राइट वाले ORVM को देखना बहुत ज़रूरी है। रोड एकदम खाली है, क्योंकि संडे का दिन है तो रोड पूरा एकदम खाली है। इस टाइम ट्रैफिक बहुत ज़्यादा नहीं है। लगभग 2 बजने वाले हैं और ऐसे में थोड़ा सा हमें ध्यान देना है। अब आगे रेड लाइट आ गई। रेड लाइट पे इन्होंने क्या करा, पूरा क्लच लेके देन ब्रेक ले लिया और गाड़ी थी इनकी 5th गियर में, उन्होंने डायरेक्टली इसको कर लिया 2nd गियर में। ये हो गया 2nd गियर। ध्यान से, पीछे ऑटो वाला निकल रहा है, धीरे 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 धीरे। हाँ, टर्निंग पे हमेशा हमको ध्यान देना है, क्योंकि कई बार टर्निंग पे आइडिया नहीं मिल पाता है ना कि हमारे लेफ्ट में क्या चल रहा है और राइट में क्या चल रहा है। ऐसे में थोड़ा एक्सीडेंट के चांसेस ज़्यादा रहते हैं। अगर आपकी स्टीयरिंग रोटेट नहीं हो पाई टाइम पे तो फिर भिड़ने के चांसेस ज़्यादा रहते हैं। अब ये सिंगल रोड है और यहाँ पे दोनों साइड से ट्रैफिक आता है। ये आपका विधायक निवास के बैक साइड वाला है और डिवाइडर रोड पे चलाना बहुत आसान होता है और सिंगल रोड पे थोड़ा सा टफ रहता है, क्योंकि दोनों साइड से गाड़ियाँ आती हैं ना, तो इसलिए हमें बचना और बचाना दोनों है। अब ऐसी कंडीशन में रोड अगर कोई क्रॉस कर रहा है तो हमें हल्का सा ब्रेक पे पैर रख लेना। ब्रेक नहीं दबाना, बट ब्रेक पे पैर होना कंपलसरी है। हल्का सा ब्रेक दबा के ही अगर गाड़ी को निकालेंगे तो ऐसे में एक्सीडेंट के चांसेस कम रहेंगे। कई बार सडनली से सामने कोई अचानक आ जाता है ना, तो फिर वहाँ पे हमें थोड़ा सा यहीं से लेफ़्ट लेके चलना है, क्योंकि सामने 1 वे है। सामने वाला जो पोर्शन है वो 1 वे है। फाइनली दोस्तों हम हजरतगंज पहुँच चुके हैं और यहाँ पे रेड लाइट है। रेड लाइट पे थोड़ा सा डिस्टेंस जो मेंटेन करना है वो हमेशा हमें ध्यान में रखना है। जो हमारी डिस्टेंस है वो थोड़ा दूरी बना के हमेशा अगली गाड़ी से हमें कम से कम 1 मीटर का डिस्टेंस मेंटेन करके रखना चाहिए। अभी आपको ऐसा लग रहा है जैसे कि गाड़ी अगली गाड़ी से सट गई, पर एक्चुअल में आप देखेंगे तो मेरी गाड़ी से और जो सामने i10 खड़ी है UP14, उसमें करीब 3 से 4 फीट का स्पेस है। अगर ये चीज़ आप देखेंगे तो अभी गाड़ी और थोड़ी आगे बढ़ाई जा सकती है। थोड़ी सी बढ़ाइए और थोड़ा और बस। अभी भी लगभग गाड़ी के हमारी गाड़ी से उनकी गाड़ी में अच्छा खासा स्पेस है। 1 फीट का लगभग स्पेस होगा। अगर ये चीज़ आप यहाँ से देखेंगे तो आपको क्लियर दिखेगी। देखिए अभी 1 फीट का लगभग स्पेस है। तो इस तरीके से, और इसका आइडिया जो है ना वो आप अपने बोनेट से बहुत अच्छी तरीके से लगा सकते हैं। जो आपका बोनेट है, बोनेट पे फ्लैग रॉड जो लगा हुआ है, फ्लैग रॉड से, और आपका जो गाड़ी का फ्रंट वाला पॉइंट है, फ्रंट जजमेंट, उससे बहुत आसानी से आप इसको समझ सकते हैं। अब ग्रीन लाइट हो चुकी है और यहाँ पे गाड़ी अभी धीरे से हमारी बढ़ेगी आगे। अभी इसको फर्स्ट गियर में कर लिया है इन्होंने, और फर्स्ट गियर में हाफ क्लच पे गाड़ी को आप मूव कर सकते हैं। और एक्चुअल में ना जो न्यू विगनर होते हैं उनको मैं हमेशा बताता हूँ हाफ क्लच पे गाड़ी विदाउट एक्सीलेटर मूव कर जाती है, विदाउट एक्सीलेटर। लेकिन जब हम रेड लाइट पे खड़े हैं, जब इस तरीके से कंडीशन में खड़े हुए हैं, तो ऐसे में हमें ना हल्का सा एक्सीलेटर लेके उसके बाद ही गाड़ी को निकालना है। हल्का सा एक्सीलेटर लेने से क्या होगा ना दोस्तों कि आपकी गाड़ी जो है बहुत स्मूथ उठ जाएगी। ये सचिवालय का बैक साइड है और अभी हम लोग फाइनली पहुंच गए बापू भवन।
और बारिश में और नाइट में ये दो चीज़ें, थोड़ा नाइट में कार चलाना टफ होता है और बारिश में चलाना टफ होता है, क्योंकि बारिश की वजह से हमें प्रॉपर विजिबिलिटी नहीं दिख पाती है, और नाइट में जितनी लाइट जाती है उतना ही हमें समझ में आता है, उससे ज़्यादा हमें नहीं दिख पाता है। तो उसके लिए नाइट में और बारिश में भी कभी कभी देखिए बारिश का एक कॉन्फिडेंस अलग लेवल होता है। हल्का सा लेफ्ट रखो, राइट मत दबाओ, डिवाइडर है। हाँ, तो दोस्तों आई होप आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करें, शेयर करें, कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं वीडियो कैसे लगी। अगले वीडियो में फिर मिलते हैं। जय हिंद, वंदे मातरम। हंसते रहो, मुस्कुराते रहो। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में।